हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस चैनल पर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करेंगे मिनी लैपल माइक की। दोस्तों, यह है वो मिनी लैपल माइक्रोफोन जिसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे। इसके ऊपर प्रिंट है जेनरिक ई इम्पोर्टेड 3.5 mm माइक्रोफोन, और इसमें इसकी प्राइसिंग प्रिंटेड है 599 रुपये, MRP 599 रुपीज़, पर ये उतने प्राइस की नहीं है। और बॉक्स में कहीं पर कोई भी डिटेल वगैरह नहीं दी गई है। यहाँ पर ये इसका बार कोड है, और इसे मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। इसकी प्राइस है 160 रुपये। तो अब हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स में हमें मिलता है ये नॉर्मल से पैकेजिंग के साथ लैपल माइक्रोफोन, और इसमें कोई भी बॉक्स कंटेंट नहीं मिलता है। तो इस बॉक्स को हम साइड में रखते हैं और इसको ओपन करते हैं, इस पाउच को। तो ये है वो लैपल माइक्रोफोन। इसे हम खोलते हैं। ये इसका 3.5 mm जैक, और ये इसमें है इसका क्लिप, जिसको आप कॉलर में क्लिप कर सकते हैं। और यह है इसका माइक, और इसकी लंबाई करीबन 1 मीटर तक होगी। और इसकी क्वालिटी ठीक ठाक है। आप इससे शुरुआत में, अगर आप कोई यूट्यूब चैनल स्टार्ट करते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपके वीडियोस में ऑडियो क्वालिटी ठीक ठाक मिले, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और काफ़ी कम प्राइस में ये अवेलेबल है। तो स्टार्टिंग करने के लिए ये माइक काफ़ी हद तक ठीक है। और अगर आप इस माइक को परचेज़ करना चाहते हैं तो इसकी परचेज लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आगे ऐसी और वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद।